move on now and talk about the state of Maharashtra, because Uddhav Thackeray camp of the Shiv Sena have just released their first list of candidates for the upcoming Lok Sabha elections in the state of Maharashtra, where the party has announced contenders for at least 17 seats, including four that of Mumbai. The five Uddhav Sena sitting MPs, all of them have been retained. Aside from that, there have been noteworthy picks in multiple seats as well. Crucially, Uddhav Sena has named a candidate from Sangli, which the Congress party also wanted. As far as Chandrahar Patil, who has been fielded from Sangli, Ranjit Vichare, who has been also close to Chief Minister Eknath Shinde, has been named from Shinde's Thane Bastion. Amol Kirtikar, who is the son of sitting Eknath Shinde Sena MP Gajanan Kirtikar, has been fielded from the Mumbai Northwest. Let me go across to Arunil now. Arunil, 17 naam samne aate hue nazar aa rahe the, jo nayi list hai Uddhav Sena camp ki taraf se release jo ki gayi hai, bade namon ke bare mein zara bataye. Well, Amita, if one has to look at it, it looks like Uddhav Thackeray's Shiv Sena has got its way when it comes to competing with the Congress party, because there were some seats like Mumbai Northwest, which Sanjay Nirupam, the senior Congress leader, was strongly and aggressively pushing for. He wanted to contest from Mumbai Northwest. However, Uddhav Thackeray has given the seat to Amol Kirtikar, the son of present MP from the CM Shinde camp, that is Gajanan Kirtikar's son, Amol Kirtikar. If CM Shinde gives the seat to Gajanan Kirtikar, then it will be interesting father versus son, a battle in Mumbai Northwest. Again, coming to Sangli seat as well, Congress wanted to contest from the Sangli seat. However, Uddhav Thackeray was very keenly saying that we want to contest on the Sangli seat because this is the only seat in the Western Maharashtra region that we are eyeing for. And Uddhav Thackeray has won in that as well. Chandrahar Patil, a former wrestler who recently joined the Uddhav Thackeray camp, has been given the seat by Uddhav Thackeray's party from Sangli. Other notable things will be four seats Uddhav Thackeray's party will be contesting from Mumbai itself. There are total six seats in the city of Mumbai. Those four seats are Mumbai South Central, where Anil Desai will be contesting against Rahul Chevale, the present MP from the CM Shinde camp. There is Amol Kirtikar. There is Arvind Sawant, who is the present MP from Mumbai South, as well as there is Sanjay Dina Patil from Mumbai Northeast. Sanjay Dina Patil was formerly an NCP leader. He was an MP from Sharad Pawar's party as well. He was defeated in 2014 by Kirit Somaya. Again, another important significant thing to note over here is Chhatrapati Sambhaji Nagar, which was been considered as a stronghold of the United Shiv Sena. Mm-hmm. Now, Chandrakant Khere, who was a four-time MP, he was defeated last time by Imtiaz Jaleel of the AIMIM. He is again been given a chance by Uddhav Thackeray. He will be up against Imtiaz Jaleel from the AIMIM, as well as the Mahayuti candidate, BJP or CM Shinde, whichever candidate they give in Chhatrapati Sambhaji Nagar. These kind of leaders have been announced by Uddhav Thackeray's party, as many as 17 seats announced at till now. लेकिन इनमें बहुत सारे ऐसे sitting MPs भी अरुणील जो जानकारी आ रही है कि उन्हें repeat किया जा रहा है, जैसे हम बाकी सीटों के भी बारे में बात की जाए, चाहे वो यवतमाल हो, बवाल हो, सांगली हो, हिंगोली हो, संभाजी नगर हो, शिरडी हो, नासिक हो, रायगढ़ हो, थाने हो, मुंबई नॉर्थ ईस्ट, मुंबई साउथ, मुंबई नॉर्थ वेस्ट और परभानी को लेकर, उनके बारे में भी जरा जानकारी दीजिए. अगर हम मुंबई साउथ के बारे में बात करें तो ये एक अफ्लुएंट, एक काफी अफ्लुएंट और यहाँ पर इंडस्ट्रियलिस्ट ज्यादा रहते हैं. मुंबई के जितने भी बिजनेस हाउसेस हैं वो मुंबई साउथ में है. वहां से अरविंद सावंत को वापस से चुना गया है शिवसेना की तरफ से, उद्धव ठाकरे की पार्टी की तरफ से. वो यहाँ के सिटिंग MP भी है मुंबई साउथ की. अगर हम दूसरी जगह पे भी अगर बात करें तो राजन विचारे एक प्रमुख नाम सामने आते हैं. राजन विचारे सिटिंग MP है थाने के. थाने एक बैस्टियन माना जाता है मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का. वहां पर उनका गढ़ है वो थाने. बट राजन विचारे एक ही ऐसे नेता थे जो उद्धव ठाकरे के साथ टिके रहे. जहां तक की बात करें कि सभी बाकी नेता थाने के मुख्यमंत्री शिंदे के साथ चले गए, तो एक बड़ी लिटमस टेस्ट भी होने वाला है उद्धव ठाकरे के लिए कि क्या वो वापस से थाने जीत सकते हैं मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के मुट्ठी से. ये भी एक इंटरेस्टिंग फैक्टर रहेगा. काफी सीटें हैं जहां पे अभी तक
अभी तक किसी ने अनाउंस नहीं किया गया। जैसे कि अगर नासिक की बात करें, वहां पर भी उद्धव ठाकरे की एक बड़ा क्लेम उद्धव ठाकरे की पार्टी की तरफ से किया गया है, पालघर में भी किया गया है। तो जी ये पहला बने रहिए लिस्ट है जो हमारे साथ अरुणील, अरविंद सावंत जी हमारे साथ फोनलाइन पर जुड़ रहे हैं। सर गुड मॉर्निंग टू यू, आपका नाम फिर से सामने आया और काफी अफ्लुएंट सीट मानी जाती है जिससे आप दोबारा चुनाव लड़ेंगे। उद्धव सेना कैंप की तरफ से आपको आगे फिर से दिया गया है चुनाव लड़ने का मौका सर। पहले तो मैं शिवसेना उद्धव बाळासाहेब ठाकरे पक्ष के पक्ष प्रमुख आदरणीय उद्धव जी ठाकरे साहब का धन्यवाद अदा करता हूँ। जो विश्वास उन्होंने हम पर जताया है उसके लिए मैं हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, आभार व्यक्त करता हूँ। अब जो सारे प्रत्याशियों के नाम घोषित हुए हैं वो सिर्फ प्रत्याशी नहीं है, वो कल के विजयी हमारे सांसद होंगे, इतना मैं विश्वास व्यक्त करता हूँ। और जिस ढंग से भारतीय जनता पार्टी चल रही है वो देखकर आपको पता चलेगा कि जिन्होंने वो खाता नहीं और खावा खावा देतो नहीं ऐसा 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 नारा लगाने वाले आदरणीय प्रधानमंत्री जी अब इतने घोटाले में सब अटक गए हैं कि पूछो मत। जो इलेक्ट्रोल बॉन्ड का घोटाला, जो इतना बड़ा घोटाला है, वो घोटाला देखने के बाद ये तो भ्रष्टाचार के खिलाफ नहीं है। और पहली बात है, जितने भ्रष्टाचारियों को लेकर उन्होंने उनके ऊपर कुछ भी कार्रवाई नहीं, उल्टा उनका सम्मान किया है। तो गैर कानूनन लोग बोलने अगर उनके पार्टी में जाए तो वो अच्छे हैं। ये जो सारा उन्होंने सारी दुनिया के सामने चित्र रखा है और खास करके आदरणीय उद्धव जी बाळासाहेब ठाकरे जी के साथ जो दुर्व्यवहार हुआ, उनका सम्मान करने वाले लोग है, उसका एक बहुत बड़ा गुस्सा हमारे महाराष्ट्र में है और वो गुस्सा इस चुनाव में प्रकट होगा। और हम सारे जो इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी रहेंगे, हमारे शिवसेना के 17 तो घोषित हुए जी, बाकी भी सब लोग उसमें घोषित। लेकिन अरविंद जी यहाँ पर जो बड़ा रोल निभाते हुए क्या उद्धव सेना निभा रही है सर, क्योंकि अभी बताया जा रहा है कि बातचीत का दौर जो बाकी दो पार्टीज हैं महाराष्ट्र में एमवीए में वो अभी भी चल रही है, सांगली को लेकर आप क्या कहेंगे सर, क्योंकि सांगली में आपके प्रत्याशी का जो घोषणा है वो कर दी गई है। क्षण पर ऐसे ऐसी बात करना कोई आवश्यकता नहीं है, वो सामंजस्य से उनके ऊपर हुआ हुआ है, बिना सामंजस्य कोई चीज हमारे पास घोषित नहीं होती। ये आप लोगों के लिए दुकान है कि भाई अब इसमें भी कुछ है क्या, कुछ नहीं है तो बराबर होगा, क्योंकि कोल्हापुर की जगह आपने उनको दी तो उनकी जगह सांगली की हमारे पहले है, इतना सादा व्यवहार है। और हमारे आदरणीय उसमें हमारे संजय राउत साहब वहां पे, मैं कमेटी पे नहीं हूँ तो उसके ऊपर ज्यादा भाष्य करना मेरे लिए ठीक नहीं होगा, योग्य नहीं होगा। जी अरविंद जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो मुंबई साउथ से अरविंद सावंत को दोबारा टिकट दी गई है चुनाव लड़ने के लिए और वो धन्यवाद देते हुए नजर आ रहे हैं अपने पार्टी प्रमुख का। अब वहीं पर सांगली को लेकर जो हमने सवाल उठाया था उसके ऊपर भी एक जो खबर आ रही है वो भी आपको दिखा देते हैं, क्योंकि बताया जा रहा है कि जहां तक मुंबई नॉर्थ वेस्ट की जो सीट है वो अब दे दी गई है उद्धव सेना के लीडर को। और वहीं पे बताया जा रहा है जो बातचीत का सिलसिला कांग्रेस पार्टी की तरफ से जारी था वहां पे नाराज बताए जा रहे हैं संजय निरुपम, क्योंकि मुंबई नॉर्थ वेस्ट की जो सीट है वो अमोल कीर्तिकर को दी गई है। और शायद ये खबर आ रही थी अरुणील के संजय निरुपम उस सीट से चुनाव लड़ना चाहते थे। संजय निरुपम हैड मेड हिज स्टांस वेरी क्लियर, इनफैक्ट ही हैड अटैक्ड उद्धव ठाकरे एज वेल वेरी वोसिफरसली सेइंग दैट मुंबई नॉर्थ वेस्ट हैज बीन अ ट्रेडिशनली हैज बीन अ कांग्रेस सीट and he wants to contest from Mumbai Northwest. In fact, after Amol Kirtikar has been announced as the candidate from Uddhav Thackeray Shiv Sena, Sanjay Nirupam has said that he's going to take a press conference at 1 p.m. today. So what stand Sanjay Nirupam is going to take? Whether he's going to quit the Congress party, whether he's going to continue his attack against Uddhav Thackeray and senior Congress leaders, that we will be keeping a close eye on. However, speaking about Amol Kirtikar as well, his case is also very interesting, Amita. He is the son of Gajanan Kirtikar. Gajanan Kirtikar is the present MP from Mumbai Northwest. And Gajanan Kirtikar is from CM Shinde's Shiv Sena party. Mm-hmm. Father is with CM Shinde's Shiv Sena. Son is with Uddhav Thackeray's party. Mm-hmm. And that is why which leader, which candidate CM Shinde's Shiv Sena or the BJP decides on Mumbai Northwest. Whether Gajanan Kirtikar will again be given a chance, that also will be very interesting. If he's given a chance, then it will be father versus son. बैटल इन मुंबई नॉर्थ। चलिए सांगली सीट को लेकर बताया जा रहा है कि अभी उद्धव सेना कैंप की तरफ से अनाउंस कर दिया गया है प्रत्याशी कौन होगा। धन्यवाद आपका अरुणील हमारे साथ जुड़ने के लिए। संजय निरुपम मीनवाइल वी आर टोल्ड दैट विल बी आल्सो एड्रेसिंग द मीडिया इन अ शॉर्ट वाइल फ्रॉम नाउ। विद दैट वी हेड इनटू अ शॉर्ट ब्रेक।